क्या आप कभी अपनी छींक रोकते हैं? जवाब है, छींक रोकने से हवा का भारी दबाव आपके कान के पर्दों, आंखों की नसों और यहाँ तक कि दिमाग की खून की नली को भी फाड़ सकता है। एक छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इसे रोकना शरीर के साथ खिलवाड़ है। आप भी छींक रोकते हैं? कमेंट करें। सेहत से जुड़ी ऐसी जानकारी रोज चाहिए तो सब्सक्राइब अभी करें।